आपसे भी बहुत लोगों ने कहा होगा कि छींक मत रोकना वरना मौत हो जाएगी, लेकिन क्या छींक रोकने से सच में काम तमाम हो जाएगा? तो देखो, पहले समझो कि छींक आती क्यों है। जब भी हमारी नाक में डस्ट पार्टिकल्स और जम्स घुस जाते हैं तो ब्रेन के पास सिग्नल जाता है कि इन्हें निकाल दो, तो ब्रेन छींक की मदद से जम्स को बाहर निकाल देता है। अब देखो, जब भी हमें छींक आती है तो उस छींक की स्पीड लगभग 160 किलोमीटर पर आवर की होती है, मतलब इतना ज्यादा फोर्स और प्रेशर लगता है। और अब अगर तुमने छींक रोकी तो ये प्रेशर तुम्हारी बॉडी के अंदर ही रह जाएगा, जिससे तुम्हारे गले में छेद हो सकता है, कान के पर्दे फट सकते हैं, तुम्हारी आंखों की नसें एकदम लाल होकर फूल सकती है, ब्रेन में इन्फेक्शन हो सकता है। तो छींक रोकने की गलती से भी मत कर देना।